इस जलती हुई ज्वाला को दुनिया की 9 प्राकृतिक तौर पर जलने वाली लौ में गिना जाता है। ये झरने के अंदर गुफा में मौजूद होने की वजह से और भी आकर्षक हो जाती है। इस पर बहुत रिसर्च हुई कि आखिर ये लौ किसने जलाई होगी। वैज्ञानिकों का मानना है कि इस जगह पर अच्छी मात्रा में मीथेन गैस मौजूद है। झरने के नीचे माना जाता है कि ये लौ यहाँ या तो आकाशीय बिजली गिरने से जली है या फिर कभी किसी ने आग लगा दी होगी और तब से ये नहीं बुझी है और आज भी यह जल रही है।